एवं आंचलिक पाणीपाग विज्ञान केन्द्र पक्षर पाणीपाग जनित एक विशेष सूचना सामना आसी तेज बर्तमान जहाँ सूचना मिली आगामी 4 दिन पर राज्य को बिजुली घड़घड़ीर भय सतर्क सूचना जारी करिछि आंचलिक पाणीपाग विभाग। तेज जहाँ सूचना मिली आगामी दिन में अत्यधिक वर्षा होवार संभावना रही है। आगामी दिन में ओडिशा रे अत्यधिक मात्रा वर्षा संभावना को नहीं आंचलिक जलवायु केन्द्र पक्षर ओडिशा रे केतेक जिला वार्निंग जारी होइछे। तेज केउं सब जिले में केते प्रतिशत वर्षार संभावना रही वीडियो संपूर्ण अपडेट पाइपर। ता पूर्व वीडियो को लाइक करंतु, चैनल को सब्सक्राइब करी पाखर थिबा बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन उपरे ऑन कर रखंतु, जहाँफल लेटेस्ट पाणीपागर सटीक सूचना सर्वप्रथम हम चैनल रे आपण पाई परिबे। तेबे लेट न कर चलंतु खबर उपरे नजर पकाइबा। तेबे वर्तमान जहाँ सूचना मिली आगामी 4 दिन पर राज्य को बिजुली घड़घड़ीर भय जारी होइछे। येलो वार्निंग बिजुली घड़घड़ी सह पवनर बेग 30 ରୁ 40 किलोमीटर रही पारे। आज एवं आसंता काली राज्यर विक्षिप्त भाव में बिजुली घड़घड़ीर आशंका थिबा नै आकलन कर जलवायु केन्द्र पक्षर पवन मध्य समान रही। 9 तारिख उत्तर ओडिशा मयूरभंज बालेश्वर भद्रक दक्षिण ओडिशा गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी एवं नवरंगपुर जिले में यार प्रभाव अत्यधिक रहिबो बोली जଣା पड़िछे। 10 तारिख में यह धीरे धीरे कमिब। दक्षिण ओडिशा अर्थात गंजाम गजपति रायगड़ा कोरापुट मालकानगिरी रे सीमित रहिबो। 11 तारिख बेलू कोरापुट मालकानगिरी रे यार प्रभाव परिलक्षित होबार संभावना रही। केवल यही 2टी जिला रही येलो वार्निंग। तेबे से आपण मैंने अलर्ट रुहतु। तेबे आपण मैंने क्यों जिलूर आम वीडियो को देखुंट आपण अंचल में वर्षा और खरार परिमाण किभଳି रही वीडियो कमेंट बॉक्स में निश्चय कमेंट कर जनातु। तेबे यह आज मुख्य खबर। जब वीडियो आपको भल लगी था वीडियो को लाइक करूँ, सांगसाथी सहित वीडियो को अत्यधिक मात्रा में शेयर करूँ। जदि आम चैनल में नुआ अच्छा प्रथम थर आम चैनल वीडियो देखुंट चैनल को सब्सक्राइब कर पाखर बेल आइकन को दबाई ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर रखु। ब्यूरो रिपोर्ट स्वागत ओडिशा।